सड़क पर घायल पड़ा हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे वह जीने की उम्मीद ही छोड़ चुका हो, मगर कुछ नेक दिल इंसान उसकी मदद के लिए आगे आते हैं। को उठाकर सड़क के किनारे को करते हैं, मगर वह हिरण इतना घायल हो चुका था कि वह सही से चल भी नहीं पा रहा था। तब वह आदमी उसे अपनी कार में बैठाकर डॉक्टर के पास ले जाता है और उसका इलाज करवाता है। अब वह हिरण बिल्कुल ठीक हो चुका था। उस आदमी ने कई बार उसे जंगल में छोड़ने की कोशिश, मगर हिरण को उससे इतना प्यार हो गया था कि वह जंगल में नहीं जाना चाहता। हिरण अब उस घर में एक फैमिली की तरह रहने लगा था और सभी लोग उसे घर के सदस्य के जैसा मानते थे। दोस्तों, इस नेक दिल इंसान के लिए एक लाइक जरूर करें और ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।